1, 2, 3, 4. वेलकम बैक टू माई चैनल। सो उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तो आज मैं रिव्यू करने वाली हूँ स्लाइम आप लोग के साथ जो 3 कलर्स के हैं, पिंक, ब्लू, ऑरेंज। सो लेट्स गो। सो ये मैं शॉप से लेकर आई थी, 10 रुपीज़ का एक है। यहाँ पे एक लीटर है और ये साइड से बिल्कुल साफ है। ऐसे ही पिंक है और ऐसे भी ऑरेंज है। So first of all we need to count जो जिस पे 10 आया उसका पहले कर लिया। ओके 1 2 3 4 ओके 3 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। ओके ब्लू पे आया है। सो अब ब्लू की बारी है। ये ओपन हो गया। मम्मा 3 नंबर का चिकन का और ये है ब्लू स्लाइम जो कुछ ऐसे वर्क करता है और इसको मिक्स करेंगे। सो ये है तो बहुत अमेजिंग। सो इसे करते हैं 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ऑरेंज। इसका कलर तो बहुत अमेजिंग है। अब इसके मिक्सचर को भी मिक्स एंड लाइक दिस एंड देयर इज दिस। ओके सो ओके अब ट्रेन है पिंक की। सो तो बहुत प्यारा लगे, दिल में चाह रहा सब करने का। यहाँ पे एक ग्लिटर लगा हुआ है, अब इसको मिक्स करते हैं। सब में ग्लिटर लगा हुआ था, सब हमने मिक्स किया था मगर इसमें ज़्यादा लगा है लाइक दिस। ओके सो अब ये तीनों स्लाइम लाए हैं तो कुछ एक्सपेरिमेंट भी करें। एक्सपेरिमेंट सो अब हम तीनों में से थोड़ा थोड़ा निकालेंगे और देखेंगे, मिक्स करके देखेंगे कौन सा कलर बनता है। ओके पहले पिंक में से थोड़ा सा निकालते हैं। अब निकालिए। अब ऑरेंज से थोड़ा सा निकालते हैं, थोड़ा सा और। ओके निकाल दिया। अब ब्लू से थोड़ा सा निकालते हैं, तो ब्लू से भी निकाल लिया। अब मिक्स करने की बारी है। कुछ कलर खास नहीं बन रहा। ये 10 तक काउंट करेंगे जिसके ऊपर है उसके ऊपर ये डालेंगे। ये कुछ अजीब सा कलर है, अच्छा कलर। ये कुछ ऑरेंज ब्लू इस तरीके का। पिंक कलर मैंने बहुत कम डाला जैसे कि आई लव पिंक, तो मैं पिंक को ज़ाहिर करना नहीं चाहती। सो नॉट टाइम टू काउंट। किसके ऊपर हो जाएगा 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। ओके ब्लू के अंदर जाएगा। हाय ब्लू, दिस इज योर न्यू स्लाइम। ओके सो थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियोज़। ऐसे देखते रहें और सब्सक्राइब करें। ओके सो मैंने यहाँ पर एक यहाँ पर और एक अंदर गया। सो थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियोज़। डोंट फॉरगेट टू लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब।